अंजलीच्या ह्या जाण्याने जर प्रेम विवाह करणाऱ्यांसाठी ही एक मोठी शिकवण असणार आहे जर प्रेम विवाह करायचाही असेल तर तुमच्या सारखाच शोधा जो काही कमावीत नाही याच्याशी कधीही प्रेम विवाह करू नका नाहीतर एक दिवस आपल्याला सुद्धा असाच बघावयास मिळणार आहे प्रेम विवाहाला वर्षपूर्ती होत असतानाच गळफास घेत आत्महत्या केली ही घटना शनिवारी दिनांक बावीस रोजी सायंकाळी शहरातील क्रांती नगरमध्ये घडली अंजली विशाल वय असे मृत विवाहितेचे नाव आहे तिला आत्महत्येला प्रवृत्त केल्याच्या संशयावरून पती विरोधात पोलिसात गुन्हा दाखल झाला असून त्याला पोलिसांनी ताब्यात घेतले ता निशान लायलुन की रस्ती पुढे गया लडकी फाशी लागायची सर मरता बचाने व्यक्ती आपली कोशिश करेगा भले सुसाइड करणे है ती चौदा दिवसांपूर्वीच प्रसूत झाली होती शनिवारी सायंकाळी ती घराच्या वरच्या मजल्यावर गेली होती जाताना तिने बाळ सासू सासऱ्यांकडे दिले बऱ्याच वेळ ती खाली न उतरल्याने सासरे वरच्या मजल्यावर गेले तिथे खोलीचे दार आतून बंद होते त्यांनी शेजाऱ्यांना बोलावून दार उघडल्यावर गळपास लावलेल्या अवस्थेत अंजलीचा मृतदेह आढळला तिला तातडीने उपजिल्हा रुग्णालयात दाखल करण्यात आले मात्र तोपर्यंत तिचा मृत्यू झाला होता अंजलि के बारे में आपका क्या कहना है आज कल अंजलि ने जो फांसी लगवाई है क्या जी? क्या मामला है? मामला यही है सर इसने तो शादी की कोर्ट मैरिज करके बाद में उस लड़की को अपने घर लेके गया हम लोगों से सारे कांटेक्ट खत्म कर दिया हमसे कोई बातचीत नहीं करने दिया उसको ना ही मिलने दिया हम लोगो को और आज के दिन ये पता चलता है की उसकी डेथ हो गई है हमको तब हम यहाँ आए हैं तो इसमें मैं चाहती हूँ ना की न्याय होना चाहिए ना मेरे साथ में ऐसे मतलब कितनी लड़कियों को मारता रहेगा ये इंसान आज मेरी लड़की है कल किसी और की लड़की होगी सर तो मुझे न्याय चाहिए क्या? लास्ट टाइम हमने बात ही नहीं की थी बस मुझे एक मैसेज भेजा हुआ था शुक्रवार था के दिन के दिन मुझे मैसेज भेजा था और जब से ले गया तब से हमसे कोई कांटेक्ट नहीं है उसका मोबाइल ले लिया उसको हमसे बात नहीं करने दे रहा था और लास्ट टाइम तो पे, पे हमको शुक्रवार के दिन मैसेज किया की जाता था बोला कि मम्मी मुझे यहाँ अच्छा नहीं लग रहा है मुझे आपके पास आना है तो नेक्स्ट डे हमने सोचा चलो बुलाएंगे नेक्स्ट डे हमको ये समाचार आई की उसे मर गई आप सिरपुर आए नहीं थे अभी। नहीं मैं कभी सिरपुर नहीं मुझे एड्रेस भी नहीं लोगों ने मुझे एड्रेस भी नहीं दिया कभी बोला भी नहीं कि आप चलिए साथ में हमारे लड़की है चलो लड़का हुआ है ऐसा करके कि चलो कभी नहीं बोला हमको तीचे माहिर सरा सूरत गुजरात है तिचे वड़ील शिवेन्द्र कुमार पटेल मृत्यु महिला देने ते कुटुंबासह रविवारी दिनांक तेवीस रोजी शिरपूरला येऊन पोहोचले तिची आई सावित्री पटेल हिने दिलेल्या फिर्यादीवरून पती विशाल प्रकाश सोनवणे याच्या विरोधात गुन्हा दाखल करण्यात आला मयत अंजलीचा आज दिनांक चोवीस मार्च रोजी वाढदिवस होता अंजली व विशाल सुरत येथे एकाच चे इमारतीत शेजारी राहत होते अंजली एका नामांकित ज्वेलरी विक्रेत्याकडे नोकरीला होती दोघांचेही प्रेमसंबंध जुळलेत गेल्या वर्षी बावीस फेब्रुवारीला त्यांनी सुरत न्यायालयात नोंदणीकृत प्रेमविवाह केला मात्र या विवाहाची माहिती अंजलीने माहेरी दिली नव्हती त्यानंतर पति विशाल से, से पूरा मद्यपान गया हो लड़की फांसी लगाएगी सर मरता हुआ व्यक्ति अपने आप को बचाने की पूरी कोशिश करेगा भले सुसाइड करने गया है उसके पास में इतने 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 दूर पे खटिया है वो रस्सी पकड़ सकती थी सर चढ़ सकती थी खटिया लेकिन नहीं कुछ भी नहीं किया उसने लटक गई ऐसी मर गई उसके मुंह में यहाँ ब्लड आ रहा है उसका पूरा ये होंठ सूजा हुआ है उस वक्त ऐसा लगता है जैसे किसी ने मारा हो उसको मुंह पे तो ये सब क्या था सर अगर कहते हैं कि ये कि ये चीज को लड़की ने सुसाइड किया तो मुझे रीजन दो ना कि क्या सुसाइड किया लेकिन मैं तो नहीं मानती हूँ क्योंकि मेरी लड़की काबिल थी कमा के खा लेने वाली ये नालायक था जो उसे पैसा मांग मांग के मांग मांग के ऐड के रो रखता था और ये पैसे के लिए ही इसने मारा है उसको बाकी दूसरा कोई रीजन हो नहीं सकता सुंदर तो थी ही पढ़ी लिखी थी सर ऐसा नहीं दे रही थी तो इनके सर पे आ गई थी सहा महिन्यांपूर्वी विशाल तिला घेऊन शिरपूरला निघून आला तेव्हापासून तिचा माहेरशी संपर्क सुटला शुक्रवारी दिनांक एकवीस रोजी तिने आईला व्हॉट्सअपवर मुझे या अच्छा नहीं लग रहा है मम्मी असा संदेश पाठविला त्यानंतर तिच्या मृत्यूची माहिती पटेल कुटुंबाला मिळाली तिच्याकडे पैशांची मागणी करून मारहाण करून शारीरिक व मानसिक छळकरीत करीत आत्महत्येस प्रवृत्त केल्याच्या संशयावरून विशाल प्रकाश सोनवणे याच्या विरोधात शहर पोलिसांनी गुन्हा दाखल केला आहे आणि एकवीस मार्चच्या सायंकाळी एका अंजलीनं क्रांतीनगर या ठिकाणी गळपास घेतला गुजरात स्थित असलेली ही अंजली तनिष्क शोरूमला सुद्धा होती आणि त्या ठिकाणी शिरपूरच्या एका तरुणासोबत तिचा प्रेमविवाह झाला आणि त्या प्रेमविवाहाचा अंत या गळपासात झाला था तर आपल्यासोबत त्या तनिष्काच्या त्या अंजलीच्या आई आणि वडील हे दोघेही आहेत

इसमें मेरे को लोन के सिस्टम में लोन कैसे ले लिया उसके नाम पे उसके नाम पे लोन लिया सर उसके पहले भी उसने लोन लिया था उसकी ज्वेलरी थी उसकी सेविंग थे सब उसने ले लिया हमने तो कुछ नहीं लिया उससे अब ये बोलते हैं लोग कि हमने कुछ किया ही नहीं है लड़की बहुत खुश थी अगर बहुत खुश थी तो कैसे मर गई ज्वेलरी कितने का था उसके सर ज्वेलरी तो मैं नहीं बता सकती लेकिन उसके पास हार थे मंगलसूत्र था अंगूठी थी ये सब चीजें थी उसके पास उसने खुद कमाया था खुद बनाया हुआ था बीस बाईस हजार इसकी सैलरी थी प्लस जो इसको कमीशन मिलता था वो अलग से मिलता था सर वो पैसा देख के लड़का इसके पीछे पड़ा सर और इसको कन्विंस करके शादी किया बाद में अपने घर लेके चला गया अब ये है की पांच महीने में इसकी खबर आती है की मर गई तो मुझे बस न्याय चाहिए मैं चाहती हूँ कि इसको जेल हो इसको सजा मिले मेरी लड़की को न्याय मिले इस सबक होना चाहिए कि ऐसा ना करे किसी की लड़की के साथ में अभी तो आपको पोता हुआ था ना उसके बारे में आपको कुछ पता था नहीं सर हमको नहीं पता था वो डाले थे बाद में फोटो डाले में थे फोन नहीं किया कोई भी आदमी के हम हाँ, तुम्हारे पोता हुआ है आप लोग आइए देख लीजिए हाँ। इसके बारे में कोई नहीं बोला कोई नहीं नहीं बताए और लड़की हमारी स्टेट वो फोटो डाली कि मतलब लड़का हुआ है बोल के है ना तो हमको मालूम पड़ा कि लड़का हुआ है बाकी ये लोग यहाँ आए बच्चे को देखने के लिए एक बार भी सर पड़ोसी को ये वीडियो कॉलिंग करके दिखाते थे लेकिन हमको कभी वीडियो कॉलिंग करके नहीं दिखाया की चलो नाती है तुम्हारा अंजलि की शक्ल देखे सर तो जब से लाया तब से हमने तो लड़की की शक्ल नहीं देखी लड़की जैसे अब पोता को क्या बोलते हैं बात भी करते थी ना अब मैसेज में खाली मैसेज डालती थी अब वो मैसेज भी वो ना वो सर मैसेज भी नहीं लगता है ना कि अंजलि करती थी क्योंकि उसके पास तो फोन रहता ही नहीं था मैसेज ये हम लोगों को भ्रमित करने के लिए ये मैसेज डालता था कि इनको ये रहे कि लड़की अच्छी है खुश है कोई टेंशन नहीं है पांच जब से लेके सर उसकी शकल हमने नहीं देखी है आज हमने उसको मुर्दा घर में देखा है मुर्दा घर में छोड़ के लोग सब अपने घर में सो रहे थे शांति से हम चार बजे गए हैं तो वहां देख रहे हैं कि आप अपनी कंप्लेन ले लो और बच्चा ले लो बच्चे की कस्टडी हमको देना चाहते हैं तो बच्चा जब आपका है तो आप बच्चे की परवरिश करिए और बच्चा भी सुरक्षित होना चाहिए कल ये ना समाचार आनी चाहिए कि बच्चा खत्म हो गया इतनी रिक्वेस्ट कर रही हूँ सर मुझे बस न्याय चाहिए बस हो गया आहेत अंजलीच्या ह्या जाण्याने जर प्रेम विवाह करणाऱ्यांसाठी ही एक मोठी शिकवण असणार आहे जर प्रेम विवाह करायचाही असेल तर तुमच्या सारखाच शोधा जो काही कमावित नाही याच्याशी कधीही प्रेम विवाह करू नका नाहीतर एक दिवस आपल्याला सुद्धा असाच बघावायस मिळणार आहे